टॉप 5 एनिमल फैक्ट। नंबर 1, क्या आप जानते हैं कंगारू का नवजात शिशु का आकार मात्र 2.5 सेंटीमीटर का होता है। नंबर 2, एक अध्ययन के अनुसार गायें के भी पक्के दोस्त होते हैं और वे जब एक दूसरे से बिछड़ जाते हैं तो परेशान होने की वजह उनके दिल की गति बढ़ जाती है। नंबर 3, चूहा अगर 5 मंजिली इमारत से भी कूद जाए तो उसे कुछ भी नहीं होगा, चोट भी नहीं लगेगा। नंबर 4, अजगर पूरे दिन भर में 19 घंटे तक नींद लेता है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नंबर 5, डायनासोर जब पृथ्वी पर थे तो उस समय एक दिन में 23 घंटे हुआ करते थे।